नमस्कार दोस्तों, मैं आरिफ हुसैन आपका मेडिकल नॉलेज में स्वागत करता हूं। कैसे हो दोस्तों? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, जैसे ही मौसम परिवर्तन होता है तो आपको सर्दी, जुकाम, खांसी, हल्का सा फीवर, इस तरह की समस्या आपको सामना करना पड़ता है। एक वायरल प्रॉब्लम है, जैसे मौसम परिवर्तन हुआ आपको ये समस्या आना शुरू हो जाती है, जैसे कि सर्दी, जुकाम, खांसी, नाक बहना, शरीर में दर्द होना, हल्का फीवर, सूखी खांसी या फिर बलगम वाली खांसी, गले में खराश, गले में दर्द होना, घरघराहट, सांस लेने में दिक्कत आदि समस्या आपको हो सकती है। ये समस्या तभी होती है जैसे कि आप जानते हो फिलहाल जो मौसम चल रहा है हल्का हल्का सर्दी का मौसम है। जैसे ही गर्मी चली जाती है और सर्दी का मौसम स्टार्ट होता है तो ये समस्या आपको बहुत ज़्यादा उत्पन्न होने लग जाती हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं इन समस्याओं का ट्रीटमेंट के बारे में कि अगर ये समस्या आपको स्टार्ट हो जाती हैं तो क्या क्या इसमें ट्रीटमेंट देना चाहिए और क्या क्या सावधानी बरतनी चाहिए। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं हम जो टैबलेट होती है एंटी कोल्ड उसके बारे में कि कौन कौन सी एंटी कोल्ड टैबलेट हम इस समस्या में दे सकते हैं, जैसे कि पैरासीटामोल, सिट्रिजन और फेनरमाइन। इस तरह का जो कॉम्बिनेशन होता है आप उस टैबलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे एक अन्य जो एंटी कोल्ड है वो है जैसे पैरासीटामोल और फेनरमाइन, क्लोरोफेनरमाइन। इसके अलावा और भी कॉम्बिनेशन होता है जैसे पैरासीटामोल, सोडियम सिट्रेट, सिट्रिजिन, फेनरमाइन। काफ़ी कॉम्बिनेशन में एंटी कोल्ड आपको मिल जाएगी। इसके अलावा जो अगली नेक्स्ट जो मेडिसिन है उसके बारे में बात करते हैं हम, लियोसिट्रिजन 5 mg या फिर सिट्रिजन। इसका भी आप इन समस्याओं में उपयोग कर सकते हैं। इसके अलावा जो अगली नेक्स्ट मेडिसिन है वो है फेनरमाइन, जिसको आप एविल टैबलेट के नाम से जानते हैं। इसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा यदि आपको लगातार समस्या बनी हुई है और आपने 2 से 3 दिन ये मेडिसिन खा ली है, आपको आराम नहीं मिल रहा है, तो आप इनके साथ में एंटीबायोटिक भी यूज कर सकते हैं, जैसे कि अमोक्सिलिन 500 mg कैप्सूल, सिपेक्जिम 200 mg टैबलेट जिसको आप जीपी 200 mg टैबलेट के नाम से जानते हैं, सेफाचोरियम 250 mg या 500 mg जो उसको आप सेप्टम 500 mg टैबलेट के नाम से जानते हैं, अमोक्सिलिन पोटेशियम क्लोराइड टैबलेट जिसको आप मोक्सिगाइन 625 टैबलेट के नाम से जानते हैं, इनका भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं। यदि आपको सूखी खांसी है तो आप कोई भी सिरप, एक कफ सिरप ले सकते हैं जो डेक्सामेथोर्फेन, फेनरमाइन, क्लोरोफेनरमाइन, इस तरह की जो कॉम्बिनेशन होती है उसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके अलावा यदि आपको खांसी में बलगम आ रहा है, सांस लेने में थोड़ा दिक्कत हो रहा है, बलगम अंदर फेफड़ों में जमा हुआ है, तो आप टर्बोटालाइन, गुआफेंसिन, ब्रोमेक्साजिन जो कॉम्बिनेशन के सिरप आती है उसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। इनको लेने से आपको 3 से 5 दिन में आराम मिल जाता है और आप पूरी तरह से सही हो जाते हैं। समस्या है वो आपकी ख़त्म हो जाती है। लेकिन दोस्तों, कुछ कंडीशन ऐसी होती है कि इन दवाई को लेने के बाद भी आपको आराम नहीं मिल रहा है और समस्या जैसी की तैसी बनी हुई है, तो आप देखो स्टेरॉइड मेडिसिन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, आपको एक बात बता देना चाहता हूँ, स्टेरॉइड जो मेडिसिन होती है वो इमरजेंसी ही में ही ली जाती है, ना कि आप अपने मन से कभी भी ले सकें, ऐसा नहीं, क्योंकि इसमें काफ़ी साइड इफ़ेक्ट होते हैं जो स्टेरॉइड मेडिसिन तो उसका। तो इसमें आप बीटामेथासोन, डेक्सामेथासोन जिसको आप डेक्सोन नाम से जानते हैं, और इसके अलावा प्रेडनिसोलोन जिसको आप ओमनाकोटिल नाम से जानते हैं, डेफ्लाजाकोड जिसको आप डेफाकोड 6 mg नाम से जानते हैं, इन मेडिसिन का भी आप उपयोग कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, जो हमने आपको ये मेडिसिन बताई है, जो ट्रीटमेंट बताया है, ये अपनी डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही आप लें, ना कि अपने खुद के मन से। हमारा वीडियो जो बनाने का उद्देश्य है वो सिर्फ आपको नॉलेज के लिए है, ना कि खुद के मन से ट्रीटमेंट के लिए। तो दोस्तों, इन दवाई को लेने से आपको जो समस्या है काफ़ी हद तक ख़त्म हो जाएगी या फिर बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। लेकिन दोस्तों, लॉन्ग टाइम तक भी इन दवाओं का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। यदि दोस्तों आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, और दोस्तों वीडियो को पहले पूरा वॉच करें। यदि आपको अच्छा लगे और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, हमारे वीडियो काफ़ी दोस्त देखते हैं, लेकिन 80% हमारे वीडियो को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। तो यदि दोस्तों पहली बार वीडियो आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें
और दोस्तों आज की जो वीडियो उसमें इतना ही। यदि आपका प्यार बना रहा तो नेक्स्ट वीडियो बहुत जल्दी हम लेके आने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।